नमस्कार। आओ सीखो की इस वीडियो क्लास में आपका स्वागत है। मैं हूं कैलाश शर्मा और हम सीख रहे हैं अंग्रेजी अक्षरों से उत्पन्न होने वाली ध्वनियों के बारे में। पिछली वीडियो क्लासेस में हमने जाना क्यू तक कि क्यू से कौन सी ध्वनि उत्पन्न होगी, यानी ए से क्यू तक हम आ चुके हैं और अब हम अपने इसी सफर को जारी रखते हैं और आज लेते हैं हम अगले 4 अक्षर। तो आइए शुरुआत करते हैं आर से। ये अंग्रेजी वर्णमाला का 18वां अक्षर है और आर से बनता है र। आर फॉर रेट, आर सेज र। RAT रेट यानी चूहा। RUN रन एक और उदाहरण है। जो क्रिकेट के रन हम बनाते हैं, रन यानी दौड़ना भी होता है, तो आर से बनता है र। एक और उदाहरण देखिए, बहुत ही कॉमन है, रेडियो। RADIO आर से र बनता है। अगला यानी 19वां अक्षर है एस। एस फॉर सॉल्ट, एस सेज स। नमक के लिए अंग्रेजी में शब्द है सॉल्ट, SALT। एस से बनता है स। इसी तरह से SONG सॉन्ग एक और सुंदर सा उदाहरण है जिसका मतलब है गीत, यानी एस से स बनेगा। आते हैं 20वें अक्षर की ओर और वो है टी। टी फॉर टाइगर, टी सेज ट। टी से ट बनता है टीचर। इसे मैं फिलहाल आपको पढ़ा रहा हूं तो मैं आपका टीचर हुआ। तो TEACHER टीचर। टी से बना ट। इसी तरह से TEA, टी यानी चाय, यानी टी से ट बनेगा। आगे बढ़ते हैं 21वें अक्षर की ओर, वो है यू। और यू थोड़ा सा अद्भुत है इस मायने में कि इसमें 3-4 अलग अलग ध्वनियां निकलती है। जैसे यू से आमतौर पर जो ध्वनि निकलती है वो है यू, यानी जैसे हमने कहा यू से बना यू। एग्जाम्पल हम देखें, UNIT यूनिट, UNIFORM यूनिफॉर्म। इसी तरह से यूनिवर्सिटी, यानी और भी कई उदाहरण मिलेंगे। UNIT यूनिट यानी इकाई, UNIFORM यूनिफॉर्म का मतलब है गणवेश यानी वर्दी, और यूनिवर्सिटी यानी विश्वविद्यालय। ये सुंदर उदाहरण है जिसमें यू बनाता है। पर यू से अधिकतर जो ध्वनि निकलती है वो है अ। ये भी बड़ी सरप्राइजिंग सी चीज है। ए से भी अ बनता है और यू से भी अ बनता है। जैसे अम्ब्रेला, छाता। छाते के लिए अंग्रेजी शब्द है अम्ब्रेला, UMBRELLA अम्ब्रेला। अननोन, अट, ऐसे कई शब्द हैं जिसमें यू से अ बनता है। पर यू एक और महत्वपूर्ण काम करता है, वो है ऊ की मात्रा बनाने का काम। जैसे PUT पुट। PUT पुट में पी से प बना, पर यू ने क्या काम किया? यू ने ऊ की मात्रा लगाने का काम किया। इस तरह से बना पुट। OUT आउट। इसमें आप देखें, ओ से बना औ और यू से बना ऊ, यानी यू यहां पर ऊ बना रहा है और ऊ की मात्रा लगाने का काम और ऊ बनाने का काम करता है। तो यू से एक और ध्वनि निकलती है, वो है ऊ। तो अब हम फिर से देख लें, आज हमने जो 4 अक्षर पकड़े। पहला आर जिससे बनता है र। अगला है एस जिससे बनता है स। अगला है टी जिससे बनता है ट। और आखिरी है यू जिससे बनता है ऊ, यू और अ। ये है आज के हमारे 4 और अक्षर। अब बचते हैं वर्णमाला में केवल 5 और अक्षर। यू के बाद हम जाएंगे V, W, X, Y, Z। इनका जिक्र हम करेंगे अगले वीडियो में। अभी के लिए इतना ही। नमस्कार। यदि यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।
सब्सक्राइब करने के बाद आपको एक बेल आइकन दिखेगा, उसे आप ज़रूर प्रेस करें ताकि हम तुरंत आपको हमारे नए वीडियोस के बारे में जानकारी भेज सकें। धन्यवाद।